this is Vishali. Welcome to my channel Nava Health and Fitness. Wish you a great health of body and mind. सबसे पहले मैं आपको हैप्पी न्यू ईयर विश करना चाहती हूँ. हैप्पी न्यू ईयर टू ऑल ऑफ यू. होप यू आर डूइंग गुड. तो आज की वीडियो में मैं आपको हेल्दी स्नैक्स बना के दिखाऊंगी. हेल्दी सैंडविच बनाने के लिए इंग्रेडिएंट्स में आपको 1 बाउल मीडियम साइज बेबी कॉर्न, 1 बाउल मशरूम, 1 स्मॉल साइज ब्रोकली, 1 मीडियम साइज टोमेटो, green chilies according to your taste, 1 medium size capsicum, 1 bowl sweet corn, 2/3 spoon of black pepper, black salt according to your taste, 1 medium size carrot, whole wheat bread, 2 tablespoon of honey, 2 spoon of homemade fresh cream की ज़रूरत पड़ेगी. तो चलिए फिर शुरू करते हैं अपना हेल्दी स्नैक्स बनाना. नॉनस्टिक पैन और तवा पर 1 टेबलस्पून देसी घी को अच्छे से स्प्रेड कर लें. अब अपनी सारी चॉप्ड वेजिटेबल्स एक एक कर डाल दें. सॉल्ट एंड ब्लैक पेपर भी साथ में ही डाल दें. सॉल्ट विल हेल्प योर वेजीज कुकिंग रेट फास्टर.
टोमेटो सबसे लास्ट में ऐड करें जिससे आपका मिक्सचर ड्राई रहे। आपको अपनी डाइट में से कुछ भी कट नहीं करना है। इट्स जस्ट दैट आपको अपने खाने में बहुत सारी वेजीज को ऐड करना है। ये वेजिटेबल्स स्टिर फ्राई हो चुकी हैं। अब इस मिक्सचर को एक बाउल में शिफ्ट कर लें। वेजिटेबल्स को मैंने बाउल में शिफ्ट कर लिया है। अगला स्टेप है हमारा, मैंने इसमें जो घर में दूध आता है उसके ऊपर से मलाई को मैंने रिमूव कर लिया है। अब फ्रेश क्रीम को मिक्सचर में ऐड कर लें। अब इसमें थोड़ा अच्छा टेस्ट लाने के लिए सीजनिंग ऐड कर लें। अब ब्रेड पर एक लेयर हनी की स्प्रेड कर लें। हनी हेल्प्स इन इम्प्रूविंग कोलेस्ट्रॉल एंड इट इज रिच इन एंटीऑक्सीडेंट्स। अब जो मिक्सचर प्रिपेयर किया है उसको ब्रेड पर अच्छे से फिल कर दें। And grill your sandwich in griller. You can use tawa also if you don't have griller. तो अब 2 मिनट का वेट करेंगे और हमारी हेल्दी और टेस्टी स्नैक्स बनके तैयार हो जाएगी। ये हमारी सैंडविच बनके रेडी हो चुकी है। अगर आपको हमारी वीडियोस अच्छी लग रही हैं तो प्लीज़ लाइक एंड कमेंट एंड प्लीज़ सब्सक्राइब अवर चैनल।